सीलिंग फैन से अगर इस तरह की किस आवाज़ आ जाए तो 2 मिनट में करे ये आवाज़ बंद, खुद घर बैठे केवल मात्र ऑयल की मदद से। तो सुन सकते हैं, अगर इस तरह की आवाज़ आपकी सीलिंग फैन में आ जाए तो इसे ठीक करना मतलब 2 सेकेंड का व्यापार है। तो आज हम आपको सिखाएंगे। सबसे पहले आपको फ़ैन के ऊपर आ जाना है और इस कैप को इस तरह से उठा लेना है। तो ये तो ऐसा उठ गया, लेकिन कई बार इस कैप में यहाँ पर एक स्क्रू है, इस स्क्रू को ढीला कर देंगे तो ये कैप आपकी ऊपर उठ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इस रोड को लगाते हुए हमें एक ऑयल देना है। यहाँ पर आप किसी भी प्रकार के ऑयल दे सकते हैं। यहाँ पर मेरे सामने साथ है बालों में लगाने वाला ऑयल, देख सकते हैं। इस ऑयल को हम यहाँ पर इस तरह से फैन को टूड़ा टेढ़ा करके देंगे। तो यहाँ पर आपका सिरिंज हो जाए या ड्रॉपर हो जाए तो अच्छा होता है, लेकिन हमारे पास सिरिंज नहीं है, लेकिन यहाँ से हम दे देंगे, दे सकते हैं, लेकिन नहीं हुआ है। तो अब यहाँ पर मेरे पास जैसा कि सिरिंज नहीं है, तो ये देख सकते हैं बच्चों को दवा पिलाने वाला जो ड्रॉप है, इसी ड्रॉपर से आप दे देंगे तो चल जाएगा। इसी ड्रॉपर से आप 1 या 2 ड्रॉपर दे देंगे तो आपकी फ़ैन में जो है आवाज़ डायरेक्टली बंद हो जाएगा। तो इसमें एक्चुअली होता क्या, इसका बियरिंग अंदर रहता है, इसके बियरिंग के अंदर मोबिल ग्रीस वगैरह सूखने के बाद इस तरह की आवाज़ें आने लगती है। एक्चुअली बियरिंग को बदलना पड़ता है, लेकिन आप तो नहीं बदल सकते, बस ऑयल चढ़ा के काम चला सकते हैं। तो हमने एक सिरिंज दे दिया यहाँ पर, सिरिंज नहीं सॉरी, 1 ड्रॉप दे दिया यहाँ पर। अभी फ़ैन को हम चलाएंगे और आपके सामने दिखाएंगे कि ये फ़ैन का जो आवाज़ है बिल्कुल हट चुका है नए जैसा। स्पीकर वाइचर हमारे की सुना तो लगभग वो मैंने स्पीकर वाइचर घंटे ব্যাপার দেখাইতাম করি তোরা লম্বা হইছে তো আসলে আর কিছু হইতো না। বাই বাই।